Assalamu alaikum, I'm Maria Khan from Amana.com and I would like to welcome all of you to another episode of Times of Real Estate. Today, I have a very special guest with me who is the head of Amana.com and we are going to discuss the vision behind Amana.com and what are the services that we are offering to all of our clients. So first of all, I would like to introduce my guest to you, Malik Tamur Irfan, who is the head of Amana.com. So sir, assalamu alaikum. Welcome to our show. Thank you. How are you, Malik? I'm good. How are you? Okay, sir, my first question to you is that what was the vision behind Amana.com? Dekhiye, Maria, we actually wanted to come up with a platform ji, jo unbiased ho, market ke andar competitive analysis karke, different projects or societies ko clear cut unki sari details aapko ek hi platform ke upar provide karte. Ye hamara goal tha. We've already established offices in Islamabad and Bindi. We'll soon be moving to Lahore and from there onwards KPK and further we'll enhance there as well, inshallah. So big vision is to gather all the projects Pakistan has to offer on one platform. Sir, now my next question to you is what are the services that Amana.com offers basically? Okay, Amana.com is basically a real estate marketing company. We offer buying, selling of plots, aapke houses ke andar hum log exclusively kaam karte hain. But इसमें हम limited काम करते हैं. Mostly we are mostly focused towards आपके high-rise buildings, जिसमें apartments आ जाते हैं, आपके offices आ जाते हैं, food courts आ जाते हैं, commercial spaces आ जाती हैं, as well as farmhouses on installments, आपके plots on installments. This is our prime focus. Or we have about 80 different projects and societies across Islamabad and Bindi as of now. And now we are going to discuss a little bit about real estate in general regarding different investment opportunities. I would like you to guide our viewers about these things. Sure. So my another question to you is for example, a client hai, ek ke paas jo hai unka budget hai 50 lakh aur jo dusre client hai unka budget hai 1 crore, let's just say. To aap kis tarike se unko guide karenge ki unko kahan investment karni chahiye? Very good question, Maria. Dekhiye, this kind of depends on the client jo investor hai uski kya mentality hai. Aapke scenario mein aap zara high risk le sakte ho. There are certain people jo risk averse hote hain, wo itna risk nahi afford kar sakte. Generally hum ek diversified portfolio har bande ke liye rakhte hain, jisme multiple different ek mid term, ek long term aur ek normally ROI based project jisme usko rentals mil rahe hote hain, wo ek offer kar dete hain. Isme ye hai ki roughly at an average 15 to 20% उसको appreciation मिल जाती है on an annual basis. इसमें risk averse में जो है उसमें तो आराम से 15-20% मिल जाते हैं. जो risk takers होते हैं उसमें normally हम लोग plots की तरफ जाते हैं. For example, अगर हमें पता चल जाए कि एक जगह society के अंदर development X, Y, Z sectors के अंदर होने लगी है तो हम वहाँ particularly inject कर लेते हैं. For example, Gulberg is one of them, we opt for that. DHA3 is one of them, we opt for that. आपका बहरिया है उसके अंदर भी हम लोगों ने कुछ में एम भी लेके दिए विद अबाउट 6 मंथ्स को देयर इज अ ह्यूज प्राइस गैप डिफरेंस जो अब आ चुका है लोगों का. सो वी लुक एट एंड कंसीडर दीस सोसाइटीज. उसके अलावा वी हैव सर्टेन प्रोजेक्ट्स एज वेल, जिस आपका ताज में कुछ बाइंग कर लेते हैं, बाकी में कुछ बाइंग कर लेते हैं, कैपिटल में कुछ बाइंग कर लेते हैं, कमर्शियल भी आया था. तो वी काइंड ऑफ न्यू कि वेयर द मार्केट इज ट्रेंडिंग बिकॉज ये डे इन डे आउट हम लोग ऑब्जर्व कर रहे होते हैं मार्केट के ट्रेंड्स किस तरफ जा रहे होते हैं. We can guide investors in a very different way. Okay, sir. My another question to you is कि Amana.com को in general कितना time हुआ? And share a little bit about your real estate related experience as well with our viewers. So, अच्छा मारी generally my father was a developer, so it was something that was in built. मैं बचपन से ही करना चाहता था. Personally, I have about a decades, year 10 years long roughly experience in real estate. Hardcore real estate की जिसमें मैंने commercial में भी काम किया हुआ है. I've worked with a few developers, I've worked with some big corporate giants in Pakistan. I won't name, but there are quite a few. उनके साथ काम करके we set up Amana about 3.5 years ago. Okay, sir. My next question to you now is what are basically the pros and cons of investment in real estate, and also at the same time, what basically role the time plays when it comes to investment and investing somewhere and also gaining profit out of it. So some details regarding that. Well, that's a very long question, Maria. Achha, in a nutshell, aapke second question ka main pehle answer kar deta hun. Dekhi, time plays a huge part in investment. Aapka
inflation, bade waqt ho jata hai. What people do is they keep money in a bank, and money drops in terms of value. आप एक ग्लास खरीद रहे हैं फॉर एग्जाम्पल और इसकी लेट से वैल्यू 500 रुपए है. बैक इन 2010 इसकी वैल्यूएशन जो है वो मोस्ट लाइक इसकी 5400 रुपीज होगी. तो आपकी रुपी अगर बैंक के अंदर भी पड़ी हुई है तो वो डी वैल्यू कर रही है. तो इसलिए रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करना इज ऑलवेज अ वाइज चॉइस. इट्स वन ऑफ द बेस्ट. ज्यादातर जो दुनिया के बिलियनर्स हैं दे हैव ऑलवेज इन्वेस्टेड. उनके पोर्टफोलियो में मेजॉरिटी चंक जो है वो रियल एस्टेट का है. सो टाइम प्लेज अ ह्यूज रोल इन दैट मैनर जी. आप बहुत सारा लैंड देख लें, आप पॉपुलेशन देख लें, उस हिसाब से लैंड जो है वो श्रिंक होता जा रहा है. कम लैंड बच गया है वेयर एज पॉपुलेशन उतनी ही स्पीड से ग्रो कर रही है. तो दिस इज अ श्योर शॉर्ट थिंग कि दिस इज गोइंग टू बी बेनिफिशियल इन्वेस्टमेंट इन द लॉन्ग रन. बट टाइम प्लेज अ ह्यूज पार्ट इन द सेंस एज वेल कि अगर आप एक चीज को होल्ड करते हैं. हम लोगों की जनरली एक पाकिस्तानियों की थिंकिंग है कि जी एक रात सोएंगे 50 लाख रुपए 1 करोड़ में हो जाएंगे. ऐसा होता नहीं है. इट्स गुड टू ड्रीम अबाउट सच थिंग्स बट ऐसा होता नहीं. मे बी 1 in a million केस में ऐसा सिनेरियो हो जाए. बट टाइम देयरफॉर प्लेज अ ह्यूज रोल कि आप जो है वो ओवर टाइम अपना एसेट की वैल्यू बढ़ा लेंगे. इन टर्म्स के हमने बेतहाशा क्लाइंट्स को गुलबर्ग में बेनिफिट दिया है, B17 में, फैसल टाउन में, फैसल हिल्स में, आपका DHA3 में, आपका बहरिया के अंदर. सो थोड़ा सा अगर आप होल्डिंग पावर रखते हैं व्हेन द टाइम कम्स इंशाल्लाह योर प्लॉट्स योर फाइल्स वैल्यू विल डेफिनेटली डबल. बट यू विल हैव टू बी पेशेंट. इट्स नॉट गोइंग टू हैपन ओवरनाइट. ऑलराइट सर, टू सम अप दिस वीडियो, माय लास्ट क्वेश्चन टू यू इज कि वेयर डू यू सी रियल एस्टेट सेक्टर हेडेड इन नेक्स्ट लाइक लेट्स जस्ट से 5 years, फुल 5 years, 10 years, वेयर डू यू सी इट्स हेडेड? अच्छा, आई वाज स्पीकिंग विद सम मार्केट के जायंट्स एंड वी वर डिस्कसिंग अबाउट दिस जस्ट द अदर डे. और यही चीज हम डिस्कस कर रहे थे कि वेदर जो इतनी ग्रोथ हो गई बिकॉज द मार्केट्स मूव्ड एटलीस्ट कोई सस्ती सस्ती भी चीज जो है 35 से 50% की वैल्यूएशन जो है वो अपनी जंप कर चुकी हुई है. हम लोग यही डिस्कस कर रहे थे कि एक कोई बबल है कि एक नेचुरल ग्रोथ है. ये कंप्लीटली नेचुरल ग्रोथ है एंड इट्स फर्दर गोइंग टू बूम फॉरवर्ड. अगेन मार्केट की डिमांड है. आई स्टिल थिंक कि मार्केट में इतनी अवेलेबिलिटी of plots, residential houses, apartments, commercial spaces नहीं है जितनी market की demand है. Look at it, कहीं भी आपका कोई भी project कहीं भी खुल जाता है, it's all booking हो रही है, बिक रहा है. आप कभी भी ये नहीं सोचोगे कि अगर कोई project जो है वो it's preliminary stages में लोग pre-launch में उठाना शुरू कर देते हैं. तो there is a demand in the market and it's consistent. All the way from Natia Delhi से हमारे पास projects हैं. मरी के अंदर अभी recently हमारे पास एक project है and just at pre-launch they sold almost 10-15%. I am not exaggerating or anything. मैं ये नहीं कहूँगा they sold 50% but they did sell 10-15% right on the spot. There is a demand in the market. ठीक. For apartments there is a demand for houses, there is a demand for plots. आपको हर तरह के segment of लोग मिलेंगे. And who doesn't want to live in the twin cities? Definitely. Okay, so also you need to elaborate on the pros and cons of real estate investment. Right. ठीक हो गया. You did mention that. Get back on the time. ठीक है. Pros and cons देखिए. अपनी सर्वे जरूर करें. Look at a few things जिसमें मैं आपको एक analysis इसका एक overview दे देता हूँ. किसी भी डेवलपर के साथ आप काम कर रहे हैं, किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर आप काम कर रहे हैं, तो लुक एट अ फ्यू फैक्टर्स जो हम भी कंसिडर करते हैं जिसमें लोकेशन प्लेज अ ह्यूज पार्ट. पहले ये देखें कि उसके एक्सेसेस मेन रोड, लोकेशन, फ्यूचर ग्रोथ, मोटरवे की तरफ से अगर कोई एक्सेस आ रहा है, रिंग रोड की तरफ से कोई एक्सेस आ रहा है, सीपैक रोड की तरफ से कोई एक्सेस आ रहा है, तो उसकी लोकेशन ओवरऑल अभी से नहीं अगले 5 साल 7 साल. मैंने आपको पहले भी बताया कि इन्वेस्टमेंट जो है वो एक मिड टर्म शॉर्ट टर्म चीज नहीं है, इट्स अ लॉन्ग टर्म थिंग. तो अगले 5 साल को जेन में रखते हुए वो लोकेशन देखें कि वेयर डू यू थिंक, या अगले आपके अगर रिंग रोड के आपके पास मैप्स ऑनलाइन अवेलेबल हैं, सीपैक के मैप अवेलेबल हैं, आप वो देखें कि इसकी इंटरकनेक्टिविटी कैसी होगी इन द फ्यूचर. एक ये चीज है, लोकेशन प्लेज अ ह्यूज पार्ट. उसके बाद ये जरूर देखें कि बिल्डर कौन है, डेवलपर कौन है, इसका बैकग्राउंड क्या है, क्या इसने पहले कुछ डिलीवर किया है, ठीक है, और उसकी क्रेडिबिलिटी है, वो फर्दर डिलीवर कर सकता है, उसके पास वो मैन पावर है, उसके पास वो जितना कह रहा है वो लैंड है,
और डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है, पहले डिलीवर ऑन टाइम कर चुका है, ये डेवलपर की क्रेडिबिलिटी भी आपको क्लेरिफाई कर देती है। वो 10 एक पॉइंट्स हैं जो मैं आपको थोड़ा सा क्लेरिफाई कर देता हूँ ताकि आपको सारा एक ओवरव्यू मिल जाएगा, उसके बाद फिर प्रोज एंड कॉन्स देख लेते हैं। उसके बाद आप ये भी कंसिडर करें कि आपकी प्राइस रेंज के अंदर ये प्रोडक्ट आ रही है, वेदर इट बीन इस्लामाबाद, पिंडी, पहले क्या लॉन्चेस थे, ग्रेजुअल ग्रोथ क्या हुई है प्राइसेस की, एक नेचुरल ये फिनोमेना है जिसमें प्राइसेस जो है वो ओवर टाइम इंक्रीज करती हैं किसी भी सोसाइटी या प्रोजेक्ट के अंदर। उसके बाद आप थोड़ा सा ये देखें कि करंट डेवलपमेंट स्टेटस वर्सेस 6 months या 1 year ago क्या डेवलपमेंट स्टेटस था, have they progressed, how well are they progressing, अगले 3 साल बाद जो आपका पेमेंट प्लान है, let's say 4 years है, साल गुजर गया तो अगले 3 साल बाद इसी करंट ट्रेजेक्टरी के ऊपर अगर हम चलते रहे तो वो किधर होंगे। फिर आप ये भी जरूर कंसिडर करें कि फॉर एग्जाम्पल इसका जो अब कंप्लीट एक मार्केट कंपेरेटिव एनालिसिस जिस तरह होता है कि ये एक एक्स चीज अगर ऑफर कर रहे हैं तो इसकी सराउंडिंग विसिनिटी के अंदर क्या फैसिलिटीज लोग ऑफर कर रहे हैं वर्सेस ये क्या ऑफर कर रहे हैं और विच इज बेटर, ठीक है। तो ये थोड़ा सा एक आपको एक आइडिया हो जाता है कि हु इज ऑफरिंग द बेटर फैसिलिटीज। ये सारी चीजें बाय द वे आपको amana.com पे डिटेल में हमारी वेबसाइट के ऊपर जो हम रेगुलरली वीडियोज भी बनाते हैं उसके ऊपर आपको एक खुलासा जो है वो 5 से 7 से 10 मिनट का मिल जाएगा, ठीक है। तो आई एम होपफुल कि वो आपके लिए एक कंप्लीट एक गाइडेंस प्रोवाइड कर देगा। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो आपने कंसिडर करने हैं। इसके अलावा भी कुछ चीजें जरा जहन में रखिएगा कि मैं जरा थोड़े से पॉइंट्स आपको दे देता हूँ। एक लीगैलिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, वेदर इट्स अप्रूव फ्रॉम लीगल डिपार्टमेंट्स लाइक CDA, RDA, LDA, KDA, GDA, ठीक है। दीज आर ऑल डेवलपमेंट अथॉरिटीज जो गवर्नमेंट के अंदर है। ये गवर्नमेंट की अप्रूव्ड और अनअप्रूव्ड को भी मैं थोड़ा सा क्लेरिफाई कर देता हूँ, बहुत बड़ा कंफ्यूज होते हैं ये। इसमें होता ये है कि गवर्नमेंट के बायलॉज के मुताबिक वो कंप्लीट सोसाइटी डेवलप कर रहे हैं जिसमें उसमें रोड्स, ग्रेवयार्ड्स, पार्क्स, हर चीज जो है वो गवर्नमेंट के मिनिमम स्टैंडर्ड के एटलीस्ट मुताबिक वो लोग बना रहे हैं, इसकी बेसिस पे उनको एनओसी मिलता है। और इसमें बहुत सारे एनओसीज होते हैं, तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम आरडीए की बात करें, टू द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज देयर आर 14 एनओसीज जो रिक्वायर्ड होते हैं। जब आप आरडीए में सबमिट करते हैं तो आपको फाइनल एनओसी मिलता है जिसमें सिविल एविएशन अथॉरिटी, पानी, बिजली, सुई गैस, लैंड, स्टेट एंड मैनेजमेंट, ह्यूज लाइन ऑफ एनओसी जो आप सब डिपार्टमेंट से लेके उनके एनओसी लेके देन यू गेट इट अप्रूवल फ्रॉम आरडीए। तो दिस इज हाउ लॉन्ग द प्रोसेस इज। इसके अलावा भी एट ए तहसील लेवल PMA फॉर एग्जाम्पल उनकी अप्रूवल भी होना लाजिम है। कुछ एरियाज में आरडीए की बाउंड्री से बाहर हो जाती है तो उनको अप्रूवल जो है वो TMA देता है, तहसील म्युनिसिपल अथॉरिटी, एंड दैट इज ऑल्सो अंडर द लीगल स्टेटमेंट, ठीक है जी। ये भी मैं थोड़ा सा बता दूं कि दिस वेरी इजीली गूगलेबल। अगर आप गूगल करते हैं तो जस्ट राइट लिस्ट ऑफ अप्रूव प्रोजेक्ट्स अंडर आरडीए तो पूरी PDF एक खुल जाएगी आरडीए की वेबसाइट पे, और आप वहां से सारे अप्रूव्ड या इलीगल प्रोजेक्ट्स वहां से आराम से देख सकते हैं। सिमिलरली आप CDA में सर्च करें तो यू कैन ऑल्सो फाइंड इट देयर। तो लीगैलिटी इज अ ह्यूज पार्ट, ये आपने लाजिम जहन में रखना है। ऑब्वियसली यू वॉन्ट टू स्लीप गुड एट नाइट, तो एक अच्छी इन्वेस्टमेंट, एक सॉलिड इन्वेस्टमेंट, एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट अगर आप कर रहे हैं तो इट शुड बी इन अ लीगल स्टैंडिंग उसकी होनी चाहिए। ऑल्सो आई वुड लाइक टू एड इन के गवर्नमेंट का जो नया पाकिस्तान का रोल है इसने ओवरऑल रियल स्टेट को बड़ा बूम दिया है। तो और अगर आप उस सेगमेंट में आते हैं जो भी लो कॉस्ट हाउसिंग की तरफ जा रहा है तो नया पाकिस्तान की वेबसाइट पे जाइएगा, आप वहाँ भी इनरोल कर सकते हैं फॉर मोर इकोनॉमिकल हाउस। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते इसके अंदर विला हाउस अपार्टमेंट या उस कैटेगरी के अंदर नहीं आते, गवर्नमेंट बहुत सब्सिडाइज चीजें आपको ऑफर कर रही है। तो थैंक यू सो मच मिस्टर तैमूर फॉर बीइंग विद अस एंड शेयरिंग ऑल दिस नॉलेज इन्फॉर्मेशन विद ऑल ऑफ आवर व्यूअर्स। So viewers, I hope that you liked today's episode of Times of Real Estate, and I'm sure you got to learn a lot in this episode. So for more content like this, do not forget to like this video, share this with others as well, subscribe to our channel, hit the bell icon, and until next time, Allah Hafiz. Amanat.com, Pakistan's first investment portal. Mashwara Amanat hai.